हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर नीलम। आज हम बात कर रहे हैं घुटनों में दर्द की। घुटनों में दर्द के कई सारे कारण हो सकते हैं। इंजरी एक काउज हो सकता है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस की वजह से आपको पेन हो सकता है, या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपको घुटनों में पेन हो सकता है। और सबसे जो कॉमन प्रॉब्लम आजकल है कि घुटनों की ग्रीस खत्म हो गई है। जो भी साइनोवियल फ्लूइड जो जॉइंट को स्मूथली मूवमेंट में हेल्प करता है, उसका सूख जाना। तो क्वेश्चन आता है कि क्या हम अपने घुटनों की ग्रीस को फिर से रीबिल्ड कर सकते हैं, साइनोवियल फ्लूइड को फिर से उसकी फॉर्मेशन हो सकती है? जी हाँ, हो सकती है। होम्योपैथी में ऐसी बहुत अच्छी मेडिसिन मैं आपको बताने जा रही हूँ जो हार श्रृंगार के पत्तों से बनी है, निक्टेंथस आर्बोरेस्टिस। मेडिसिन का नाम कठिन जरूर है, लेकिन रिजल्ट बहुत औसम है। ये 15 से 20 दिनों में ही आपके जो साइनोवियल फ्लूइड को रीबिल्ड करने लगता है। कैसे आपको लेना है इस मेडिसिन को? आपको लेके आना है मदर टिंचर, आपको लेके आना है और उसको आपको 5-5 बूंद आधा कप गर्म पानी में दिन में 4 बार पेशेंट को देना है। अकॉर्डिंग टू सिवेरिटी आप 1 आवरली भी इसको रिपीट कर सकते हैं। अगर ज्यादा पेन में पेशेंट है तो 1-2 दिन के लिए आप 1 आवरली भी इसको दे सकते हैं। सेकेंडली, इसके साथ साथ आपको कुछ डाइटरी चेंजेस करने होंगे अपने खाने में। डार्क लीफी वेजिटेबल्स का आपको सेवन करना होगा। सीड्स एंड नट्स आपको सेवन करेंगे। हाई एंटीऑक्सीडेंट फूड लाइक गार्लिक, जिंजर, ग्रीन टी, ये चीजें भी आपको लेनी होंगी। एंटी इंफ्लेमेटरी ये चीजें होती है, एंटीऑक्सीडेंट्स जिसमें होते हैं। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स जिसमें होते हैं, लाइक जैसे फ्लैक्स सीड्स, सालमन, आपको अपनी डाइट में शामिल करने होंगे। कार्क्यूमिन जो कि वर्ल्ड वाइड एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है, उसको भी आपको सेवन करना होगा। अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हैं तो बहुत जल्दी आप अपने घुटनों के दर्द से निजात पा सकेंगे।